एक शांत सी गली में एक छोटे से लकड़ी के घर में 5 परिवार अपनी सुबह शुरू कर रहा था। उन्हें नहीं पता था कि आज का दिन खास होने वाला है। लेकिन उनकी सुबह आसान नहीं थी। खाने की कटोरी पूरी तरह खाली थी और दादाजी क्लॉ आज कुछ ज्यादा ही कमजोर लग रहे थे। तभी विस्कर्स ने हिम्मत जुटाई और परिवार की मदद दो करने निकल पड़ा। उसने जिसे भी देखा हर किसी से काम मांगा, लेकिन किसी के पास उसके लिए काम नहीं था। जब विस्कर्स की उम्मीद टूटने लगी थी, तभी एक दयालु समझदार उल्लू ने उसे आवाज दी। नई उम्मीद के साथ विस्कर्स तेजी से घर लौटा और दिन बचाने के लिए तैयार था। उस रात उनका छोटा सा घर पहले से कहीं ज्यादा गर्म और खुश महसूस हो रहा था। भोजन और दवा की वजह से दादाजी क्लो धीरे धीरे बेहतर होने लगे और अगली सुबह 5 परिवार ने साथ बैठकर सूर्योदय देखा।